ये स्ट्रेंजर का हमारे पास एम्पलीफायर रिपेयर होने आया है, 1500 वाट का है। तो इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है, साउंड नहीं आ रहा, साउंड प्रॉपर नहीं आ रहा। और इसकी हालत देखो, ये पूरा जल चुका है, ये पूरा पिघल गया, ये सब ढीला पड़ा है इसका। ये देखिए, ये पूरा ये सब हिल रहा है पूरा। ये जुगाड़ की हुई है, ये फैन की जुगाड़ की हुई है, पूरा रिपेयरिंग है। तो इसको चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम आ रही है, क्या प्रॉब्लम नहीं आ रही। इसमें साउंड नहीं आ रहा, साउंड की ये टूट निकला पड़ा है पूरा तार, ये सब खुला हुआ पड़ा है। तो इसमें साउंड की दिक्कत है, तो वो चेक करते हैं। कोई बहाना कोई को होगा, अब साजन के घर जाना, आगे की दुनिया ना तुझे देख के दिल मेरा डोले, मेरे दिल की धड़कन बोले।